ढंग से समझ प्लीज। अभी इसमें एक और चीज डालनी है, उसको मैं लास्ट में बताऊंगा। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आई होप आप सब ठीक होंगे, लेकिन समर ठीक नहीं है। समर्थ की ना चेस्ट में बहुत कफ हो रहा है, इसलिए आज समर्थ एक कुछ शेयर करेगा बना के। समर्थ क्या बनाओगे? काढ़ा। कौन सा काढ़ा? देसी काढ़ा। देसी काढ़ा बनाओगे आज आप? क्या होता है उससे? उससे हमारा कफ और खांसी ठीक हो जाती है। ओके, ठीक है। अब उसमें क्या क्या डालना है, अब आप ये देखिए फ्रेंड्स, समर्थ बताएगा। समर्थ ये क्या है? जैसे छोटी इलायची, लौंग, दालचीनी का पाउडर, अजवाइन, काली मिर्च, हल्दी, जिंजर पाउडर। अब हम इन सबको एक गिलास पानी में डालेंगे। अब हम एक गिलास पानी लेंगे और इसमें डालेंगे। पैन में डाल दिया। अब इन सबको डालेंगे। अब हम इसको गर्म पानी में बॉईल करेंगे। इस पानी को तब तक बॉईल करना है जब तक ये हाफ ना हो जाए। ओके। इसमें अब 1 बॉईल आ गया। अब हम इसको सिम कर देंगे। गाइस, तो आपने देख लिया, आज समर्थ ने एक काढ़ा बना रहा है। उसको सच में बहुत कफ हो रहा था। मैं इसको मेडिसिन दी मैंने, उसको सूखी खांसी थी, लेकिन जब वो सो के उठा तो उसकी ना सारा कफ हो रखा था चेस्ट में। इसलिए फिर समर्थ को मैंने एक बार बताया था कि ऐसे ऐसे हम ना काढ़ा पीते थे बचपन में, हमारी दादी देती थी, मम्मा देती थी। तो इसने सुन के इसने बोला चलो मम्मा मैं भी बनाऊँगा आज। ये जो काढ़ा है एक्चुअल में वर्क करता है। तो हम भी जब ये छोटा था, 1 ईयर से कम था, तो मैं इसको यही देती थी। दिन में 1 या 2 चम्मच दे देने हैं इसको, तो इसमें बहुत आराम मिल जाता है कफ में। मेडिसिन्स देने से तो बेटर है कि हम ये घर का पहले कर लें। अगर नहीं ठीक लगता तो हम मेडिसिन्स दे सकते हैं। ये देखिए, काढ़ा अभी सिम पे बॉयल हो रहा है और समर्थ मुझे ड्यूटी पे खड़ा करके गया कि मम्मा जब हाफ हो जाएगा तो आप मुझे बता देना। और ये यहाँ पे अपना लट्टू चला रहा है, ये अपना एंजॉय कर रहा है। समर्थ रेडी हो गया? नहीं मम्मा, अभी इसमें एक और चीज डालनी है, उसको मैं लास्ट में बताऊंगा। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये ऑलमोस्ट हाफ हो चुकी है क्वांटिटी। अभी इसमें एक मेन चीज़ डलनी है जिससे इस काढ़े का टेस्ट, आप सोच रहे हो कि टेस्ट बहुत गंदा होगा, बहुत गंदा होगा, लेकिन इसमें एक चीज़ अभी डलेगी, उससे काढ़े का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। इसलिए वो समर्थ आपको लास्ट में बताएगा। अब यहाँ काढ़ा बनाते बनाते मेरे हस्बैंड आ गए थे अपने ऑफिस से, तो अब उनके लिए मैं गर्मा गर्म चपाती सेक रही थी। बीच में मैंने काढ़ा हटा दिया था। और आज देखिए मैंने यहाँ बनाई है लौकी के कोफ्तों की सब्जी। फिर बाद में मैंने दोबारा रख दिया था और फिर ये हाफ हो चुका है। हाफ हो गया। मेन इंग्रेडिएंट बता दो अपना। ओके मम्मा। आप आराम से रेस्ट कर रहे हो, देखो ये रेस्ट कर रहे हैं आराम से, और मुझे यहाँ ड्यूटी पे लगा रखा है। आप गेस कर सकते हो वो क्या है? बताओ मेरी मुट्ठी में क्या है? बताओ बताओ, इसमें क्या है? क्या है? वाह, व्हाट इज दिस? गुड़। अच्छा, इस गुड़ को डालेंगे? यस। अब हम इस गुड़ को क्रश कर लेंगे ताकि इसको मेल्ट होने में आसानी हो। अब ये क्रश हो चुका है। अब हम इसको इसके अंदर डालेंगे। डालिए। यहाँ पे गैस को कर दिया बंद। अब ये जैगरी सारा मेल्ट हो जाएगा धीरे धीरे। अभी आपका रेडी हो जाएगा। ये देखिए, अब हमारा यहाँ पे काढ़ा रेडी हो चुका है। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा काढ़ा रेडी हो गया है। अब मैं इसको पीऊंगा और ठीक हो जाऊंगा। मैं आपके साथ रिव्यू शेयर करूंगा। अब हमारा काढ़ा ठंडा हो चुका है, रेडी हो चुका है। समर्थ ने डिनर भी कर चुका है, तो अब मैं समर्थ को काढ़ा पिलाऊंगी। ढंग से समर्थ प्लीज।
अगर आपको मेरे काढ़े की रेसिपी अच्छी लगी तो तो प्लीज लाइक एंड शेयर अवर वीडियो एंड सब्सक्राइब सब्सक्राइब अवर चैनल. Bye bye.